हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब भी अच्छे होंगे। सो गाइस, तो मैं आ गई हूँ एक न्यू चैलेंज के साथ। और ये जो मेरा न्यू चैलेंज है, ये कुछ मतलब क्या, ये रिक्वेस्ट भी इसे मान सकते हैं, क्योंकि ये बहुत पहले इसकी भी रिक्वेस्ट मतलब आई थी। मेरी वीडियो तो ऐसे इसकी और भी है, लेकिन मैं फिर से ये न्यू बना रही हूँ। तो आप लोग को गेस करने का मौका मिल रहा है। बताइए आप लोग कि मैं कौन सा आज चैलेंज करने वाली हूँ, और ये मैं बैठ के ही करने वाली हूँ। तो कोई गेस नहीं है। नहीं है तो मैं बता ही देती हूँ। तो आज का मैं ये चैलेंज करूँगी वो है स्नीजिंग चैलेंज, जो मैं इसका यूज करके आज स्नीजिंग चैलेंज करूँगी। इससे पहले मैं कर चुकी हूँ फेदर से, लेकिन मैं आज ओनली बस इससे करूँगी आज। तो ये रेड चिल्ली सूखी वाली जो है मेरी तरफ, बिल्कुल मैं सूखी नहीं हूँ लेकिन इसी तरह तीखी की तीखापन जो है ना वो। तो मैं आज स्नीजिंग चैलेंज बनाने वाली हूँ। तो आप लोग प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। और तो वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जो पास में बेल आइकन है, प्लीज़ आप लोग प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले आ जाएगी। सो गाइस, तो चलते हैं आज का वीडियो शुरू करने। देखिए, आप लोग की सपोर्ट की ज़रूरत है, लेकिन आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। मैं वीडियो थोड़ा लेट से डालती रहती हूँ, लेकिन मैं वीडियो डालती हूँ। तो आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। हाँ, मैं कहना भूल गई, मैं इसके साथ स्नीजिंग के साथ मैं नोज पिंचिंग भी करूँगी। ये भी शायद रिक्वेस्ट में था, तो ये मैं नोज पिंच भी करती हूँ। अचानक से खांसी आने लगे। ये कहीं न कहीं पहुंच गए। देखिए, मैं एक हाथ से पिंच भी कर रही हूँ। आप लोगों को पास से भी मैं दिखाती हूँ। देखिए, मैं कैसे अपने कैमरा को पास में खींच के ला रही हूँ।
तो मेरे नाक ऐसे लंबे और शेप में बड़े हो जाएंगे। देख सकते हैं साइड से नाक को लंबे दिख रहे होंगे। इस मिर्ची छींके तो नहीं आ रही है, बट ये खांसी जरूर करवा रहे हैं मुझे। बड़ी तीखी है, लग रहा है अंदर तक पूरी मिर्ची लग रहा है। सो गाइज एक बार और पींच करके देखिए रेड हो गया। तो मैं यहीं पे इसको इस वीडियो को एंड करूँगी, क्योंकि इसकी वजह से मैंने खांसी बहुत हो रहा है। इसकी मिर्ची के अंदर जो अपने लैंग्वेज में दौंक क्या आप लोग बोलते हैं, वो मुझे मतलब अंदर तक इसकी क्या बोली मैं, वो चले गए अंदर पूरा। इसके तीखापन जो है मतलब की वजह से खांसी आ गई। तो आज का मेरा ये वीडियो कैसा बना है प्लीज़ आप लोग कमेंट में बता दीजिएगा। अगर अच्छा है तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, और मैं इसी तरह का वीडियो और भी आपको जो भी हो रिक्वेस्ट मैं लेकर आती रहूँगी। सो गाइस, तो फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, लव।